थैंक यू मैम, धन्यवाद। गुड इवनिंग एवरीबडी, सॉरी गुड आफ्टरनून एवरीबडी। टुडेज टॉपिक इज राइटिंग क्वालिटी ऑफ एम्पिरिकल रिसर्च पेपर। मीनिंग ऑफ एम्पिरिकल रिसर्च। In an empirical research paper, the conclusion of the study is strictly drawn from concrete empirical evidence. Therefore, therefore are variable evidence. Thus, they help gain knowledge from direct or indirect observation or experience. The empirical research approach is generally applied in communication or social sciences. Best studies in order to answer objectives or to establish the body of knowledge of the natural world. This empirical evidence can be gathered using quantitative market research such as surveys. This generates numerical data to establish a causal relationship between two or more variables. Furthermore, qualitative market research like interview objectively and creatively analyze behaviors, beliefs, feelings, and values. Means empirical research is defined as any research where conclusion of the study is strictly drawn from concretely empirical evidence and therefore variables evidence. Empirical research means prayogik sanshodhan, yani aisa research jisme research dwara conclusion draw kiya jata hai lekin variables evidence ke madhyam se wo conclusion form kiya jata hai. The empirical evidence can be gathered using quantitative market research and qualitative market research methods. Quantitative market research or qualitative market research ke madhyam se hum variables research means empirical evidence gather karne wale hain. Their word empirical paper to collection of data using evidence that is collected through observation or experience or by using calibrated scientific instruments. Means all of the above origins have one thing in common, which is dependence to observation and experiments to collect data and test them to come up with conclusion. एम्पेरिकल मीन्स कि आपने ऑब्जर्वेशन या एक्सपीरियंस के माध्यम से जो एविडेंस कलेक्ट किए हैं बाय यूजिंग सम कैलिब्रेटेड साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स या फिर आप ऑब्जर्वेशन यूज कर सकते हो एक्सपीरियंस या कैलिब्रेटेड साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट की मदद से. यू आर गोइंग टू कलेक्ट द डाटा एंड दैट डाटा विल बी यूज्ड टू ड्रॉ अ डेफिनेट कंक्लूजन. फॉर एग्जाम्पल, research being conducted in order to find out if listening to happy music while working may promote creativity creatively or not. An experiment is conducted online on a set of audience that is exposed to happy music and another set of audience that is not listening to music at all while they are at work. Both groups are then observed. The result is derived from such research provides empirical evidence if it promotes creativity or not. The paper based on this empirical evidence is known as empirical research. Now we will see the characteristic of an empirical research paper. यानी एक अनुभवजन्य शोध पत्र के लक्षण हम अभी देखेंगे. दिस अप्रोच अलाउज अ स्पेसिफिक रिसर्च क्वेश्चन टू बी आंसर्ड.
दिस अप्रोच यानी यह एक दृष्टिकोण एक विशिष्ट शोध प्रश्न का उत्तर देने की हमें अनुमति देता है. दिस अप्रोच हेल्प्स इन डिफाइनिंग द पॉपुलेशन टू बी इन्वॉल्व इन द स्टडी देयर बिहेवियर एंड कैरेक्टरिस्टिक और द फेनोमेना दैट आर बींग स्टडी. या अध्ययन की जा रही घटनाओं को ये परिभाषित करने में हमें मदद करता है. इसके अलावा दिस अप्रोच डिस्क्राइब द प्रोसेस दैट इज यूज टू स्टडी द पॉपुलेशन और द फेनोमेना विच इंक्लूड द सेक्शन क्राइटेरिया कंट्रोल्स एंड द टेस्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स. नाउ कमिंग फॉर द टाइप्स ऑफ मेथोडोलॉजी ऑफ एम्पेरिकल रिसर्च. As stated above, the empirical evidence can be gathered either using quantitative market research method or the qualitative research method. Under the qualitative approach, the data can be collected either through an individual interviews or through focused group discussion. First is quantitative research means the मात्रात्मक परिणामात्मक अनुसंधान. मात्रात्मक या परिणामात्मक अनुसंधान. क्वांटिटेटिव रिसर्च मेथड आर यूज टू गैदर इंफॉर्मेशन थ्रू न्यूमेरिकल डाटा. इट इज यूज टू क्वांटिफाई ओपिनियन बिहेवियर्स और अदर डिफाइंड वेरिएबल्स. दीज आर प्री डिटरमाइंड एंड आर इन अ मोर स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट. सम ऑफ द कॉमनली यूज मेथड आर सर्वे longitudinal studies, polls, etc. यानी यहाँ क्वांटिटेटिव रिसर्च के माध्यम से हम न्यूमेरिकल डाटा कलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हम एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट अपनाते हैं इन ऑल द कलेक्ट द डाटा. और जो मोस्ट कॉमनली मेथड होते हैं क्वांटिटेटिव रिसर्च में वो है सर्वे, longitudinal studies एंड polls, etc. सेकेंड इज क्वालिटेटिव रिसर्च यानी गुणात्मक अनुसंधान. क्वालिटेटिव रिसर्च मेथड आर यूज टू गैदर नॉन न्यूमेरिकल डेटा. इट इज यूज टू फाइंड मीनिंग्स ओपिनियंस और द अंडरलाइनिंग रीजन फॉर इट्स सब्जेक्ट. दिस मेथड आर अनस्ट्रक्चर्ड और सेमी स्ट्रक्चर्ड. क्वालिटेटिव रिसर्च इज अनादर वे टू कलेक्ट द डाटा. इसमें हम नॉन न्यूमेरिकल डाटा को गैदर करते हैं और यहाँ पे हम डाटा गैदर करने के लिए अनस्ट्रक्चर्ड और सेमी स्ट्रक्चर्ड तरीके अपनाते हैं. द सैंपल साइज फॉर सच रिसर्च इज यूजुअली स्मॉल एंड इट इज अ कन्वर्सेशनल टाइप ऑफ मेथड टू प्रोवाइड मोर इनसाइट और इन डेप्थ इंफॉर्मेशन अबाउट द प्रॉब्लम. Some of the most popular forms of method are focus groups, experiments, interviews, etc. पर यहाँ पे sample size comparatively small होता है. यहाँ पे जो हम method use करते हैं data collect करने के लिए that is focus groups, experiments, interviews, etc. Okay. Data collected from this will need to be analyzed. Empirical evidence can also be analyzed either quantitatively and qualitatively. Using this, the researcher can answer empirical questions which have to be clearly defined and answerable with the findings he has got. The type of research design used will vary depending on the field in which it is going to be used. Many of them might choose to be a collective research involving quantitative and qualitative method to better answer questions which cannot be studied in a laboratory setting. नहीं जो भी आपने data collect किया है उसको आपको analyze करना पड़ेगा और empirical evidence हम analyze करते हैं quantitative और qualitatively, right? रिसर्चर जो होता है वो आंसर करता है एम्पेरिकल क्वेश्चन जो क्लियरली डिफाइन होते हैं और हम आंसर करते हैं विद द हेल्प ऑफ फाइंडिंग्स और यू कैन से द डाटा दैट यू विल हैव टू गैदर.
यहाँ पे रिसर्चर क्या करता है कि जो भी एम्पेरिकल क्वेश्चंस फॉर्म अप करता है उसकी क्लियरली डिफाइंड जो है वो आंसर निकालने की कोशिश करता है। इस तरीके से वो जो भी उसने डाटा गैदर किया है क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिवली, उन डाटा को गैदर करके वो एम्पेरिकल क्वेश्चंस को आंसर कर पाता है। और आपको कोशिश करनी है कि एम्पेरिकल क्वेश्चन मस्ट बी क्लियरली डिफाइंड। थर्ड इज इंडिविजुअल इंटरव्यू अप्रोच, व्यक्तिगत साक्षात्कार दृष्टि। दिस मेथड ऑफ डाटा एक्सट्रैक्शन इन्वॉल्व्स द कन्वर्सेशन बिटवीन टू पीपल। इट इज बेसिकली डिजाइन टू एलिसिट द इंटरव्यूज नॉलेज ऑन अ सर्टेन पर्सपेक्टिव और द टॉपिक। यानी यह मूल रूप से एक निश्चित परिप्रेक्ष्य या विषय पर इंटरव्यूज के ज्ञान को प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया। दिस इंसाइट्स आर हेल्पफुल इन एक्सप्लोरिंग इंडिविजुअल बिलीफ वैल्यूज अंडरस्टैंडिंग फीलिंग्स। दिस ऑल्सो हेल्प रिसर्चर टू आस्क कॉम्प्लेक्स इश्यूज, दस लर्निंग मोर अबाउट द कॉन्टेक्चुअल फैक्टर्स दैट गवर्न द इंडिविजुअल एक्सपीरियंस। यानी यह अंतर्दृष्टि व्यक्तिगत विश्वास, मूल्यों, समझ और भावनाओं की खोज में सहायक होती है। और यह रिसर्चर को जटिल मुद्दों को पूछने की भी मदद करते हैं। इस प्रकार इंडिविजुअल एक्सपीरियंस को नियंत्रित करने वाले प्रासंगिक कारकों के बारे में यहाँ पे हम अधिक रिसर्चर सीखता है। यानी द लर्निंग मोर अबाउट द कॉन्टेक्चुअल फैक्टर्स दैट गवर्न द इंडिविजुअल एक्सपीरियंस। फोर्थ इज फोकस ग्रुप डिस्कशन। दिस मेथड इन्वॉल्व्स एंड ऑर्गेनाइज्ड डिस्कशन बिटवीन 6 to 8 पीपल। दिस फॉर्म ऑफ डाटा कलेक्शन प्रोवाइड्स द पार्टिसिपेंट्स विद एन अपॉर्चुनिटी टू प्रेजेंट देयर views on a certain topic. This helps the researcher to explore how to group think about and issues, the range of opinion and ideas, and helps in exploring the inconsistency and the variation in the thought process. It is important for the researcher to purposefully recruit the पार्टिसिपेंट्स। यानी शोधकर्ता के लिए प्रतिभागियों को उद्देश्यपूर्ण ढंग से भर्ती करना यहाँ पे महत्वपूर्ण होता है। अंडर द क्वांटिटेटिव अप्रोच द डाटा कैन बी कलेक्टेड इन वेरियस वेज, सम ऑफ देम आर सर्वेज एंड क्वेश्चन। नाउ वी विल सी व्हाट इज सर्वे। अ सर्वे जनरली इन्वॉल्व्स द क्वेश्चन विद केयरफुली कंस्ट्रक्टेड क्वेश्चन। Often in the case of the closed-ended questionnaire, ranking and scoring options are used. This closed-ended questionnaire limits the respondents to few specified number of answers. Then coming to document review, it involves a collection of the data after reviewing the existing documents. It is also one of the efficient and effective ways of gathering quantitative data. The documents that are generally analyzed for collecting numeric research data include public records like government or national statistics and firm specific data like the annual reports, policy manuals, etc. Next is guidelines to write an empirical research paper. उसमें हम देखेंगे title, abstract, introduction, method, result and discussion. यानी एक अनुभवजन्य शोध पत्र लिखने के लिए एक दिशा निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं। The best empirical research report is generally the one that describe everything relevant to the problem that is under investigation.
यानी अच्छा एम्पिरिकल रिसर्च पेपर वह होता है जो उस समस्या से संबंधित हर चीज से चीज का वर्णन करते हैं जिसकी जांच चल रही है। फर्स्ट द रिपोर्ट और द रिसर्च पेपर शुड ऑलवेज डिफाइन द थ्योरेटिकल और द एम्पिरिकल बेस फॉर द रिसर्च। दिस शुड बी सच अ मैनर दैट द ऑर्डर रीडर कैन अंडरस्टैंड क्लियरली हाउ टू रिसर्च क्वेश्चन और द स्पेसिफिक प्रिडक्शन फॉलो फ्रॉम द थियरी। फर्दरमोर द रिपोर्ट शुड क्लियरली आउटलाइन द वे रिसर्च वॉज कैरिड आउट। कन्विक्शनली डिवाइड द एम्पिरिकल रिसर्च पेपर इन द फॉलोइंग मैनर। फर्स्ट यहाँ पे जो टाइटल्स वगैरह दिए गए हैं उसका हम देखेंगे। फर्स्ट इज द टाइटल, द बेसिक पर्पज ऑफ द टाइटल विल बी टू प्रोवाइड अ मिनिएचर डिस्क्रिप्शन ऑफ द रिसर्च। यहाँ पे शीर्षक का मूल उद्देश्य शोध का संक्षिप्त विवरण देना होगा, यानी मिनिएचर स्मॉल डिस्कशन वहां पे देना, संक्षिप्त विवरण वहां पे देना होगा। जनरली इन ऑर्डर टू कन्वे मोस्ट इंफॉर्मेशन टाइटल्स टिपिकली इन्वॉल्व्स द नेम ऑफ डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स। नेक्स्ट इज एब्स्ट्रैक्ट, द एब्स्ट्रैक्ट प्रोवाइड्स अ समरी ऑफ द एम्पिरिकल रिसर्च पेपर, इट शुड कंटेन अ स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम, अ ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ द मेथड, सिमिलरली अ ब्रीफ डिस्कशन अबाउट द रिजल्ट एज वेल एज द कंक्लूजन। देन नेक्स्ट इज इंट्रोडक्शन, प्रस्तावना, इट शुड एबल टू समराइज एंड द बैकग्राउंड ऑफ द रिसर्च एंड शुड आउटलाइन द स्पेसिफिक अप्रोच टेकन और एडप्टेड बाय द रिसर्चर इन द इन्वेस्टिगेशन। यानी यह एक अनुसंधान की पृष्ठभूमि को संक्षेप में प्रस्तुत करने करने में सक्षम होना चाहिए और अनुसंधानकर्ता द्वारा जांच में अपनाए गए विशिष्ट दृष्टिकोण की रूपरेखा तैयार करनी चाहिए, इंट्रोडक्शन में तैयार करनी चाहिए। देन नेक्स्ट इज मेथड, द फोर्थ सेक्शन दैट इज द मेथड शुड एबल टू डिस्क्राइब द रिसर्च प्रोसीजर। वन ऑफ द बेसिक क्राइटेरिया फॉर जजिंग द कंप्लीटनेस ऑफ द मेथड सेक्शन is to analyze where another investigator could take the description and can redo the investigation. ने विधि अनुभाग की पूर्णता का निर्धारण करने के लिए बुनियादी मानदंडों से में से एक यह विश्लेषण करना है कि क्या कोई अन्य अन्वेषक विवरण ले सकता है और जांच को फिर से वह कर सकता है, यह हमें वहां पे देखना पड़ेगा। Next is result. This section should clearly present the data obtained in the investigation and the analysis performed of them. The figure that will be presented here will be a summary of the raw measurement. For example, the mean error rates across the participant in each group. इस खंड में रिजल्ट इसमें हम लोग जांच में प्राप्त आंकड़ों और उन पर किए गए विश्लेषणों को स्पष्ट रूप से प्रस्तुत करना चाहिए। प्रत्येक यानी जैसे एग्जांपल यहाँ पे दिया है, द मीन एरर रेट्स अक्रॉस द पार्टिसिपेंट इन ईच ग्रुप, यानी प्रत्येक समूह में प्रतिभागियों के बीच औसत त्रुटि वहां पे दर कितना है वो हमें वहां पे देखना है। Then last is discussion. The basic purpose of the discussion will be to interpret the result and explain the conclusion suggested by them. यानी चर्चा का मूल उद्देश्य परिणामों की व्याख्या करना और उनके द्वारा सुझाए गए निष्कर्षों की व्याख्या करना यहाँ पे। Furthermore, in this section, the researcher should clearly describe the contribution of their research to be broad issues that has been raised at the beginning of the report. Yani isme shodhakarta ko report ki shuruaat mein uthaye gaye vyapak mudde par
अपने शोध के योगदान का स्पष्ट रूप से यहाँ पे वर्णन करना चाहिए। नेक्स्ट हम देखेंगे लिमिटेशन ऑफ एन एम्पिरिकल रिसर्च, अनुभवजन्य शोध पत्र पत्र की सीमाएं क्या है वो हम आगे देखेंगे। एम्पिरिकल रिसर्च पेपर में ऑफर मेनी अपॉर्चुनिटीज बट देयर आर सर्टेन लिमिटेशन एज वेल। एम्पिरिकल स्टडीज आर नॉट द फॉर्मल प्रूफ ऑफ एनी फैक्ट, दे रादर एक्सेप्ट और रिजेक्ट द हाइपोथेसिस। द रिजल्ट आर ऑलवेज affiliated with certain. This hypothesis testing procedure procedure is responsible for an important limitation of empirical research. Although these researchers are very good at identifying design errors and wrong assumption, but does not suggest any new theories or approach directly. हालांकि ये शोध डिजाइन त्रुटियों और गलत धारणाओं की पहचान करने में बहुत अच्छे हैं, लेकिन सीधे तौर पर हमें किसी नए सिद्धांत या दृष्टिकोण का सुझाव यहाँ पे हम नहीं दे सकते। Although there is a need that this empirical evaluation must be कंबाइंड विद द थियोरेटिकल ग्राउंड टू बी इट यूजफुल रिजल्ट, यानी इस प्रकार से यहाँ पे आवश्यक है कि उपयोगी परिणाम प्राप्त करने के लिए हमें एम्पिरिकल इवेल्युएशन को सैद्धांतिक आधारों के साथ यहाँ पे हमें जोड़ना चाहिए। अनादर लिमिटेशन ऑफ एम्पिरिकल रिसर्च इज डाटा कलेक्शन। डाटा कलेक्शन समटाइम्स इन्वॉल्व फील्ड रिसर्च wherein the researcher sometimes do not get access to all the information. Even if they get the access, they may not be able to collect accurate data. Empirical research is a time consuming process that requires patience on the part of the researcher. यानी empirical research एक समय लेने वाली प्रक्रिया है, इसलिए researcher को धैर्य की आवश्यकता होती है। Time consuming because data must be collected from different sources, which also means that it could requires to researcher to visit different areas that can lead to an expensive affair. यानी समय लगता है कि क्योंकि यहाँ पे डेटा विभिन्न स्रोतों से हमें गैदर करना पड़ता है, यानी रिसर्चर को डिफरेंट एरियाज में विजिट देनी पड़ती है, इस प्रकार से यह एक एक्सपेंसिव अफेयर भी हो सकता है। लास्ट इज एट द लास्ट वी विल सी एम्पिरिकल रिसर्च मेथोडोलॉजी साइकिल। उसमें फर्स्ट हम देखेंगे ऑब्जर्वेशन, देन इंडक्शन, डिडक्शन, देन टेस्टिंग एंड लास्ट है इवैल्यूएशन। ये सीक्वेंस आपको फॉलो करना पड़ेगा, इससे आप एम्पिरिकल रिसर्च प्रॉपरली कंडक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट इज ऑब्जर्वेशन। एट दिस फेज एन आइडिया इज स्पार्क फॉर प्रपोजिंग अ हाइपोथेसिस। ड्यूरिंग दिस फेज एम्पिरिकल डाटा इज गैदर्ड यूजिंग ऑब्जर्वेशन। फॉर एग्जाम्पल a particular species of flowers bloom in a different color only during a specific season. इस particular phase में हम ideas generate कर रहे हैं और ideas को हम hypothesis का नाम देते हैं। हमने एक hypothesis लिया है कि जो flower का species है वो bloom करता है अलग अलग color में during specific season। हमने ऑब्जर्वेशन किया है कि ये क्यों ऐसा होता है, तो हमने अपने आइडियाज को हाइपोथेसिस का फॉर्म दिया और हमने नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे हम चले गए कि नेक्स्ट है हमारा इंडक्शन। यानी इंडक्टिव रीजनिंग इज देन कैरिड आउट टू फॉर्म अ जनरल कंक्लूजन फ्रॉम द डाटा गैदर थ्रू ऑब्जर्वेशन। फॉर एग्जाम्पल एज स्टेटेड अबाउट it is observed that the species of flower blooms in a different color during a specific season. A researcher may ask a question,
Does the temperature in the season cause the color change in the flower? He can assume that it is the case. However, it is a mere conjecture, and hence an experiment needs to be set up to support this hypothesis. So he takes a few set of flowers kept at a different temperature and observe if they still change the color. यहाँ पे general conclusion form होगा. जो भी हमने डाटा गैदर किया है ड्यूरिंग ऑब्जर्वेशन उसकी मदद से हम जनरल कंक्लूजन को फॉर्म करें. जैसे कि हमें रिसर्चर ने एक क्वेश्चन पूछा कि टेम्परेचर की मदद से शायद फ्लावर का कलर चेंज होता है. यहाँ पे इंडक्टिव रीजनिंग अपनाई गई है. यहाँ पे हम प्रॉपर एक्सपेरिमेंट करेंगे और उसकी मदद से हम फिर प्रूफ करेंगे कि क्या टेम्परेचर की वजह से कलर चेंज होता है. यहाँ पे एक वर्ड आया है कंजेक्टर, मीन्स द इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन. यहाँ पे हम खुद ही फाइंड आउट करेंगे. देन नेक्स्ट इज थर्ड इज डिडक्शन. दिस पेज हेल्प द रिसर्चर टू डिड्यूस अ कंक्लूजन आउट ऑफ हिज एक्सपेरिमेंट. दिस हैज टू बी based on logic and rationally to come up with specific unbiased result. For example, in the experiment, if the tagged flowers in a different temperature do not change the color, then it can be concluded that temperature plays a role in changing the color of the bloom. इसमें कंक्लूजन डिडक्शन करने की कोशिश की जा रही है थ्रू एक्सपेरिमेंटेशन. जो भी आपने एक्सपेरिमेंट किया है उसकी मदद से हम कंक्लूजन डिडक्ट करने की कोशिश करेंगे. और यहाँ पे हम लॉजिकल और रैशनल अप्रोच फॉलो कर रहे हैं. सो दिस इज कंप्लीटली अनबायस्ड डिडक्टिव रीजनिंग जिसमें हम साइंटिफिक अप्रोच फॉलो करते हैं. क्लियर? जैसे कि हमें बताया गया है कि किसी भी फ्लावर का टेम्परेचर की वजह से कलर चेंज नहीं होता. हम ये कंक्लूड करेंगे कि टेम्परेचर ये जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है चेंजिंग द कलर ऑफ द फ्लावर. हमने यहाँ पर डिडक्शन किया है एक तरीके से. डिडक्शन में क्या होता है कि हमने एक स्टेटमेंट फॉर्म किया है कि वो स्टेटमेंट क्या था. टेम्परेचर प्लेज अ रोल इन चेंजिंग द कलर ऑफ द ब्लू. अब हम इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को जो हमने डिडक्शन करके फाइंड आउट किया है कि उसकी हम प्रॉपर टेस्टिंग करने वाले हैं कि क्या ये चीज हर जगह एप्लीकेबल होती है. तो उसके लिए हम लोग नाउ मूविंग टूवर्ड्स टेस्टिंग. दिस फेज इन्वॉल्व्स द रिसर्चर टू रिटर्न टू empirical methods to put his hypothesis to the test. The researcher now needs to make sense of his data and hence need to use statistical method to determine the temperature and bloom color relationship. If the researcher find out that most flowers blooms a different color when exposed to the certain temperature and the other do not when the temperature is different, he has found support to his hypothesis. Please note, this is not a proof but just a support to his hypothesis. अब उसको वापस से empirical method में आना पड़ेगा, right? फिर hypothesis की testing करनी पड़ेगी. यहाँ पे स्टैटिस्टिकल मेथड फॉर्म किए जाएंगे. अगर उसको लग रहा है कि कुछ फ्लावर्स टेम्परेचर की वजह से अपना कलर चेंज करते हैं और कुछ फ्लावर्स टेम्परेचर की वजह से अपना कलर चेंज नहीं करते, तो उसको एक तरीके से सपोर्ट मिलेगा अपने हाइपोथेसिस के लिए. उसका हाइपोथेसिस क्या है कि टेम्परेचर की वजह से फ्लावर्स का कलर चेंज होता है. इज दैट क्लियर? यहाँ पे हम एम्पेरिकल मेथड की वजह से टेस्टिंग कर रहे हैं. अब हम आ जाते हैं लास्ट मेथड की तरफ,
वो है इवैल्यूएशन. दिस फेज इज जनरली फॉरगॉटन बाय मोस्ट बट इज एन इम्पॉर्टेंट वन टू कीप गेनिंग नॉलेज. ड्यूरिंग दिस फेज द रिसर्चर पुट्स फॉरवर्ड्स द डाटा ही हैज कलेक्टेड, द सपोर्ट आर्गुमेंट एंड हिज कंक्लूजन. द रिसर्चर ऑल्सो स्टेट्स एंड द लिमिटेशंस फॉर द एक्सपेरिमेंट एंड हिज हाइपोथेसिस एंड सजेस्टिव फॉर अदर्स टू पिक इट अप एंड कंटिन्यू अ मोर इन डेप्थ रिसर्च फॉर अदर्स इन द फ्यूचर. यानी यहाँ पे जो रिसर्चर होता है वो जो भी उसने डाटा कलेक्ट किया होता है उसको प्रेजेंट करता है और साथ ही साथ सपोर्ट करता है आर्गुमेंट एंड हिज कंक्लूजन बाय ऑब्जर्वेशन साइंटिफिक मेथड, और फिर वो उस डाटा की मदद से अपने आर्गुमेंट को सपोर्ट करता है. और यहाँ पे रिसर्चर द्वारा आगे रिसर्च करने वाले लोगों को एक हेल्प या सपोर्ट मिले कि इस तरीके से रिसर्च करनी चाहिए. आई होप आपको इस लेक्चर से काफी कुछ सीखने को मिला होगा. थैंक यू वेरी मच. नीलिमा मैम, किसी को मैम से क्वेश्चन करने हो तो प्लीज क्वेश्चन कीजिए. कार्यशाला में जो भी लोग जुड़े हैं वो प्रश्न कर सकते हैं मैडम से. धन्यवाद पल्लवी मैम, आपने प्रायोगिक संशोधन पर बहुत ही सुंदर वक्तव्य प्रस्तुत किया कि किस प्रकार प्रायोगिक संशोधन करते समय क्वांटिटी रिसर्च, क्वालिटी रिसर्च, इंडिविजुअल इंटर अप्रोच, फोकस ग्रुप डिस्कशन किस प्रकार करें और हमें किस प्रकार अपने पेपर पब्लिश करने चाहिए. बहुत ही अच्छे तरीके से आपने जानकारी दी. ये जानकारी निश्चित ही शोधार्थियों के बहुत महत्व की है, बहुत काम आएगी. धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपका. सभी शोधार्थियों से निवेदन है और जो भी इस कार्य